बॉल मंगवाते रहना, वही बॉल खेलते हैं, बस वही बॉल मंगवाते रहना। अरे बॉल पुराना दिसो लग रहा है। सब थोड़ा सा हट के बैठिए भैया लोग, सब बच्चा बॉल के लिए तैयार है ना। काफी अच्छी गेंद, लेकिन फिर से छक्का, 2 छक्के मार चुके हैं बैक टू बैक। काफी अच्छी बल्लेबाजी। लोग खेलते रहते हैं, बहुत मजा आता है। और ये तीसरा छक्का, बहुत बढ़िया, वही बॉल मंगाओ, वही बॉल मंगाओ। तीसरा छक्का लगाया है तनवीर ने अपने टीम को। बहुत बढ़िया।